بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون وقال النبي صلى الله عليه وسلم اغزوا بسم الله في سبيل الله قاتلوا من كفر بالله اغزوا ولا تغلوا ولا تغدروا ولا تمثلوا ولا تقتلوا وليدا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم رب زدني علما آمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم محترم بھائیو بزرگو نوجوان ساتھیو پیارے بچوں ماں اور بہنوں کتاب التوحید کا 62 باب شروع ہونے جا رہا ہے چند ابواب کے بعد یہ کتاب مکمل ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی اس باب کا عنوان ہے اللہ تعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذمہ اور امان دینے کی ممانعت اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کا ذمہ اور امان دینے کی ممانعت اس عنوان کی وضاحت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے تعلق سے ہم اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ کی ذات بہت عظیم ہے جس بندے کو اللہ کا حوالہ دے دیا جاتا ہے سامنے والے کے لیے یہی کافی ہے کہ ہم نے ایک اگر سامنے والا مسلمان ہے ہم نے اگر اللہ کا حوالہ دے دیا تو بس یہ کافی ہے اب آئندہ جتنے معاملات ہوں گے وہ بالکل صحیح اور درست ہوں گے یہ اس بات کی گواہی اور علامت اور پہچان ہوتی اسی طرح سے کسی کو کہا جائے کہ یہ اللہ کی امان اور ذمے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ کے امان اور اس کے ذمے اور اسی طرح سے عہد و پیمان کے مطابق یہ کام ہو رہا ہے جب یہ بات کہہ دی جائے تو اس کا پھر توڑنا پھر اس کا نہ کرنا یہ بہت ہی بڑا گناہ ہے کیونکہ اللہ کا حوالہ دینے کے بعد اور اللہ سے عہد و پیمان کر لینے کے بعد پھر لوگوں سے عہد و پیمان اللہ کے نام پہ کرنا یہ ساری چیزیں اپنی جگہ درست ہیں لیکن جب پیمان عہد و پیمان کر لیا پکا وعدہ کر لیا کسی سے اللہ کا نام دے کر کے اللہ کا ذمہ اور حوالہ دے کر کے تو پھر ایسی صورت میں وہ کام پورا ہونا چاہیے ورنہ ہم گنہگار ہوں گے تو اس باب کے اندر یہی چیزیں بتائی جائے گی اصل اس باب کے عنوان کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعظیم ہر جگہ ہونی چاہیے ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمارا ہر عمل اللہ کی تعظیم کو بتاتا ہو ہم اگر کسی غیر مسلم سے معاملات کریں چاہے وہ لین دین کا معاملہ ہو کاروبار کا معاملہ ہو اس کے آس پاس اڑوس پڑوس میں رہنے کا معاملہ ہو یا اس کے گھریلو تعلقات اور جو بھی محلے اور سماج کے معاملات ہو اس کے اندر اس کو یہ بات بتانا ضروری ہے ہمارے اپنے کردار سے عمل سے کہ ہم مسلمان اللہ کو بھی مانتے ہیں اور اللہ کی تعظیم بھی کرتے ہیں اور اللہ کو ماننا اور اللہ کی تعظیم کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے بتائے ہوئے ہر کام کو ہم
हूबहू वैसे ही करते जैसे उसने कुरान में जिक्र किया। इससे क्या है मैसेज ये जाता है कि जब हमारा ईमान और हमारा अमल इस बात की जब गवाही देगा तो सामने वाले के ऊपर उसका अच्छा और बेहतरीन असर होगा। और जो बंदा अल्लाह तबारक व तआला के ताल्लुक से गलत मैसेज देगा सामने वाले को, वो कभी भी ना तो दायरे इस्लाम में दाखिल होगा, ना मुसलमान से कभी भी खुश हो सकता है, और ना ही वो कभी मुतमईन होगा कि ये लोग हमेशा बुरा ही करते हैं, ये कभी अच्छा नहीं करते। तो ये मैसेज नहीं जाना चाहिए हमारे किसी भी अमल से किसी भी गैर मुस्लिम, किसी भी यहूद और नसारा और किसी भी मुसलमान दूसरे मसालिक के जो मानने वाले हैं, जो हमको हम अपने आप को कुरान और सुन्नत को मानने वाले कहते हैं, उनके अपोजिट जो लोग हैं उन तक ये मैसेज नहीं जाना चाहिए कि ये कहते तो कुरान और हदीस की बात, ये करते तो कुरान और हदीस की बात, लेकिन जब इनका अमली मामला देखा जाए, जब इनको फील्ड में और मैदान में देखा जाए तो ये इसके अंदर कमज़ोर नज़र आ रहे हैं। इनकी बातें कुछ हैं और इनका काम कुछ है, जिसकी वजह से उस जमात के ऊपर असर और उसके ऊपर कमेंट किया जाता है। ऐसे ही अल्लाह तबारक व तआला ने जब हमें दुनिया में भेजा अमल करने के लिए कुरान की रोशनी में, अगर हम अल्लाह रसूल की बात मान करके उस पर अमल कर रहे हैं और सामने वाले को ये पैगाम और मैसेज दे रहे हैं कि हम अल्लाह और रसूल के मानने वाले हैं, तो ये कब होगा, वो कब हमारी बात पर अमल करेगा, जब हम खुद हम उसकी बात जो कही हम जो हम बात कर रहे हैं कह रहे हैं उस पर हम अमल पैरा होंगे। और अगर हमने उन बातों पर अमल नहीं किया, अपने किरदार से किसी को तकलीफ पहुंचाई, पड़ोसी के दरवाजे पर हमने कचरा फेंक दिया, तो कहेगा कैसा मुसलमान है, कैसा इसका अल्लाह है, क्या इसको यही तालीम देता है, कैसा इसका रसूल है नाऊज़ु बिल्लाह, क्या इसको यही तालीम मिलती है। तो इस तरह से अल्लाह को बुरा भला कहना, अल्लाह की तज़ीम में कमी, रसूल की तज़ीम में कमी, और इस्लाम के ऊपर नए नए अंदाज से वार किए जाते हमले के आते। तो मेरे भाइयों, बताने का मकसूद ये है कि अल्लाह तबारक व तआला का जब जिम्मा दे दिया जाए, अल्लाह के अमान और अहद पैमान को कर लिया जाए, उसके बाद कोई भी इस अहद पैमान को ना तोड़े बल्कि पूरा करे। इस सिलसिले में मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह ने एक आयत करीमा सूरतुल नहल की यहाँ पर पेश की है। आयत नंबर 91 है। अल्लाह ताला कहता है वऔफू बिल अहद, अल्लाह कहता है जब तुम अल्लाह से अहद करो तो उसको, इज़ा आहदतुम, जब तुम अल्लाह से आहद करो तो उसको पूरा करो, यानी अल्लाह से जो आहद किया जाता है उसको पूरा करना चाहिए। और हम सब ने आहद कर लिया है, मालूम है ना, आहद अलस्त तो जानते हैं, आलम अरवाह में हम सब जब रूहों को पैदा किया गया, अल्लाह ने पूछा हमसे क्या अलस्त रब्बिकुम, क़ालू बला शहीद, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ। आलम अरवाह में जब रूहों को अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम के पुश से सारी की सारी नस्लों को पैदा कर दिया, उसके बाद सबसे अल्लाह ने अहद पैमान लिया, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ, तो सब ने एक जुबान होकर कहा था क़ालू बला शहीदना, ए परवरदिगार तो हमारा रब है, हम इस बात की गवाही देते हैं। तो वो वादा हम करके आए, लेकिन दुनिया में आने के बाद, मुसलमान घर में पैदा होने के बाद, हमारा मामला शिर्क और कुफ्र का है, हमारा मामला अल्लाह के खिलाफ है, अल्लाह के वादे के खिलाफ है, अहद व पैमान को हम तोड़ रहे। तो यही बात इस आयत करीमा में बयान की जा रही है कि जब तुम अल्लाह से कोई मामला कर लो, अल्लाह से अहद कर लो, तो उसे पूरा करो। वला तनकुदुल ईमान बाद तौकीदिहा, और उसके बाद कहा गया और कस्में पुख्ता करने के बाद उनको मत तोड़ो। अगर तुमने कस्में खा ली, अल्लाह की कसम ये काम हो कर रहेगा, अल्लाह की कसम ये काम मैं कल करूँगा, तो अल्लाह ताला ने कहा कि उस काम को जब तुमने कसम के ज़रिए पुख्ता कर दिया है तो उसे पूरा करो, उसे तोड़ो मत, उसे तोड़ना बड़ा गुनाह है। وَقَدْ جَعَلْتُمُ اللَّهَ عَلَيْكُمْ كَفِيلًا إِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ, مزید فرمایا اللہ نے حالانکہ تم اللہ کو اپنے اوپر ضامن بنا چکے ہو, ضامن مطلب ضمان, امان دینے والا, ضمانت دینے والا, یعنی اللہ تعالی ہم سب کا ضامن ہے, محافظ ہے, ذمہ دار ہے, اللہ تعالی کفیل ہے, یہ ساری چیزیں ہم جب بنا چکے ہوں, کہہ چکے ہوں, پھر اس کے بعد اس کے مطابق ہمیں عمل بھی کرنا چاہیے۔ اگر ہم اس کے مطابق عمل نہیں کرتے ہیں, عہد و پیمان کو نہیں پورا کرتے ہیں, تو ایسی صورت میں ہم گنہگار ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ تمہارے تمام افعال سے باخبر ہے۔
तो इस आयत करीमा में हमें इस बात की तरफ रहनुमाई की गई है, क्योंकि किसी काम पर कसम खाना मतलब यही है कि इंसान इस काम को अल्लाह ताला के खातिर पूरा करने की ताकीद कर रहा है और उसे अपने जिम्मे ले रहा है। इंसान जब किसी काम के लिए कसम खा ले कि अल्लाह की कसम ये काम करूंगा, अल्लाह की कसम ये काम होगा, जब इंसान अल्लाह की कसम खा लेता है तो इंसान सामने वाले को इत्मीनान दिलाता है कि ये काम मेरे जिम्मे है और ये काम पूरा हो करके रहेगा, इसमें कोई कमी नहीं होगी। जब ऐसा हमने जिम्मा ले लिया तो फिर ये काम पूरा हो जाना चाहिए, अगर हम नहीं करते हैं तो फिर हम गुनहगार हैं। आजकल हमारे समाज में बड़ा अजीब और गरीब मामला है, मुसलमानों के लेन देन को देख करके, मुसलमान के मामला को देख करके एक गैर मुस्लिम भी मुतमईन नहीं है, कि तो ये कैसा मुसलमान है, ये कैसा मुसलमान है। जुबान इस मुसलमान की सच्ची होनी चाहिए लेकिन ये जुबान के एतबार से भी सच्चा नहीं, झूठा है, झूठ बोलता है कारोबार में। ये मुसलमान को समझना चाहिए और मुसलमान को ये बताना दूसरों को तो दूसरे मुसलमानों को बताते। इसी तरह कभी किसी के साथ कुछ मामला हो गया कारोबार में, जमीन के अंदर, ऐसे ही किसी भी मामले में, तो कहता है कैसा मुसलमान है, धोखा भी देता है, ये कैसा मुसलमान है, वादा करता है वादा नहीं पूरा करता, कैसा अजीब वो गरीब मुसलमान है। तो मेरे भाइयों, बताने का मकसूद ये है कि किसी भी तरह से हमें अल्लाह की ताजीम करनी है, अल्लाह की इज्जत करनी है, और हम जब भी बात करें और अहद करते हैं तो समझ लीजिए हम अल्लाह से एक अहद व पैमान कर रहे हैं कि हम अल्लाह ये जरूर पूरा करके रहेंगे, और जब पूरा करेंगे तो अल्लाह की इज्जत होगी, और अगर हम नहीं पूरा करेंगे उसके जरिए गलत मैसेज जाएगा किसी को तो समझ लीजिए हमने अल्लाह की बेइज्जती की, हमने अल्लाह की इज्जत नहीं की, अल्लाह की ताजीम नहीं की, और ऐसी सूरत में हम गुनहगार माने जाएंगे, गुनहगार होंगे। तो मेरे भाइयों, इस बाब के तहत ये एक आयत करीमा जिक्र की गई। उसके बाद एक सही मुस्लिम की लंबी रिवायत है जो यहाँ पर जिक्र की गई है, किताबुल जिहाद में इमाम मुस्लिम ने इस हदीस को जिक्र किया, हदीस नंबर है 1731। हदीस के अल्फाज है, बुरैदा रजी अल्लाह अन्हु हदीस के रावी है, कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी फौज या दस्ते पर किसी को अमीर मुकर्रब फरमाते, जब किसी फौज को रवाना करते जिहाद के लिए, या छोटा सा दस्ता यानी 50 लोगों का, 10 लोगों का, 20 लोगों का एक छोटी सी जमात, एक टोली को जब अल्लाह के नबी भेजते किसी जगह पर किसी भी मकसद के लिए, तो उनको उनका एक अमीर बना देते। 50 लोग हों, 100 लोग हों, 20 लोग हों, 10 लोग, उनका एक अमीर होता था। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस अमीर को सबसे पहले ताकीद करते, कहते तो उसे फरमाते कि अल्लाह से डरे और अपने रुफ़क़ाए सफ़र के साथ उसने सुलूक, जो तुम्हारे साथ सफ़र करने वाले लोग हैं उनके साथ अच्छा सुलूक करना, ऐसा ना हो कि तुम अमीर है तो अमीर होने की वजह से तुम सबके ऊपर रौब जमाओ, ऐसा नहीं। अमीर है तो अमीर की हैसियत से रहना, अपने मकाम को बाकी रखना, और अपने साथियों के साथ अच्छा सलूक करना, अच्छा बर्ताव करना, अच्छा व्यवहार करना, उनके साथ अच्छे से पेश आना, और अल्लाह से डरते रहना हर काम में। अगर तुमने अहद पैमान कर लिया किसी से तो उसे ज़रूर पूरा करना। खसूसियत के साथ ये चंद नसीहत अल्लाह के नबी ने उस सहाबी रसूल को या जो अमीर होते थे उनको किया करते थे। उख़्ज़ू बिस्मिल्लाह फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस अमीर को नसीहत करते कि अल्लाह ताला की राह में उसका नाम लेकर लड़ाई करना, अल्लाह का नाम लेकर के लड़ाई शुरू करना। क़ातिलू मन कफ़र बिल्लाह, और जो अल्लाह के साथ कुफ्र करता है उसका इर्तिकाब करता है, उससे लड़ाई करना, उससे क़िताल करना, उससे जंग करना। और मजीद कहा अल्लाह के नबी कहा करते थे, वला तगुल्लू वला तगदिरू वला तमसुलू, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे अमीर को नसीहत करते, कहते लड़ाई करना और खयानत न करना, लड़ाई करते रहना लेकिन खयानत न करना, बदअहदी न करना यानी अहदो पैमान को कर लो तो उसे पूरा करना, मुसला ना करना। मुसला करने का मतलब यह है कि जब किसी काफिर को मार दिया गया, अब उसका काम तमाम हो गया, एक बार में मार दिया ख़त्म, अब उसकी बॉडी के एक एक अंग को, एक एक पार्ट्स को मत काटना, हाथ अलग, उंगलियां अलग, आंख अलग, कान अलग, नाक अलग, ऐसा नहीं करना, इसको मुसला कहते हैं और ये हराम है, ऐसा मत करना। उस सहाबी रसूल को, अमीर को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नसीहत फरमाते थे।
इसी तरह से उनको ये भी नसीहत करते ना बच्चों को कत्ल करना, छोटे छोटे बच्चे अगर काफिरों के भी हों उन्हें कत्ल मत करना। जब मुशरिकीन दुश्मन से तुम्हारा सामना हो तो उन्हें तीन बातों की पहले पेशकश करना, मुशरिकीन हो सामने आपके और जब उनका आमना सामना हो जाए तो तीन बातों के ताल्लुक से पहले बातें करना, उसके बाद जंग करना। पहली बात, और वो उनसे कोई एक बात भी मान ले तो मंजूर कर ले तो जंग को रोक देना, यानी अगर तीनों में से कोई भी एक को मान ले तो जंग मत करना। वो तीन बातें क्या है? पहली बात यह है कि सबसे पहले इस्लाम की दावत देना, डायरेक्ट जंग नहीं करते थे। कोई भी अमीर अपने दस्ते और जमात के साथ किसी भी काफिर या ऐसी मुशरिक बस्तियों पर हमला डायरेक्ट नहीं करते थे, बल्कि उनको इस्लाम की दावत देते थे, उनको बुलाते थे कि दायरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ। इसी तरह से अगर वो उसे कबूल कर लें तो उसे मंजूर कर लेना और उन्हें इलाके कुफ्र से इलाके मुहाजिरीन की तरफ हिजरत की दावत दे देना। अब चूंकि कुफ्र के इलाके में रहने से फिर दोबारा उधर पलटने और मुर्तद होने के खदशात ज़्यादा होते हैं, लिहाजा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा कहते थे, अगर आपको लगे कि वो दायरे इस्लाम में दाखिल हो चुके हैं तो उनको वहाँ से हिजरत करके इस्लामी ममालिक में, इस्लामी बस्तियों में हिजरत करके भेज देना। दूसरी बात ये कहते थे कि अगर वो इस्लाम कबूल करने से इनकार कर दें, ये दूसरी नसीहत है, तो फिर उनसे जिजिया तलब करना, चूंकि मुसलमानों के इलाके में रहते हैं, बस्ती मुसलमान की, मुल्क मुसलमान का है, अब मुसलमान बस्ती में है तो अब उनसे जिजिया, जिजिया बोलते टैक्स को, टैक्स वसूल करना उनको, हमारे ज़मीन पर रहते हो तो तुम्हें टैक्स देना पड़ेगा। अगर वो जिजिया देने पर राज़ी हो जाए तो कबूल कर लेना और जंग से रुक जाना, जिजिया ले लेना और उसके बाद जंग मत करना ऐसे लोगों से, ये दूसरी नसीहत होती थी। और तीसरी नसीहत ये कि अगर वो जिजिया देने से, टैक्स देने से इनकार कर दे, मना कर दे, तो अल्लाह ताला से मदद मांगकर उनसे लड़ाई करना। देखिए, लड़ाई और जंग का स्टेप तीसरे नंबर पर होता था, पहले दावत होती थी इस्लाम की, अगर वो मान ले तो मुसलमान हो जाए, उनको हिजरत करने पर मजबूर कर दो, बोल दो कि आप मुसलमानों की बस्तियों की तरफ हिजरत कर लें, और अगर इस्लाम कबूल नहीं कर तो ठीक है, आपको अगर हमारे इस्लामी ममालिक में रहना है तो इस्लामी मुल्क और कंट्री में रहने के लिए आपको जिजिया और टैक्स देना पड़ेगा। अगर वो जिजिया और टैक्स दे दे तो उसे कबूल कर लेना, उसके बाद जंग मत करना, और अगर जिजिया ना दे और टैक्स भी ना दे, इस्लाम भी ना कबूल करे, तो फिर तीसरा स्टेप क्या है? अब उनके साथ लड़ाई करना, जंग करना। और लेकिन जंग के भी कुछ उसूल और जाबते बताते थे अल्लाह के नबी, और जब तुम किला बंद दुश्मन का मुहासरा करो और दुश्मन चाहे कि तुम उन्हें अल्लाह ताला और उसके रसूल की अमान और तहफ्फुज़ दे तो दे दो, तो ऐसा हरगिज़ ना करना, बल्कि अपनी और अपने साथियों की तरफ से अमान और तहफ्फुज़ देना, इसलिए कि अगर तुम किसी सूरत में अपना या अपने साथियों का जिम्मा जमानत तोड़ दो तो ये अल्लाह ताला और उसके रसूल के जिम्मे को तोड़ने से कमतर हो गया। यानी काफिर का आपने मुहासरा कर लिया, आपने घेर लिया काफिरों को चारों तरफ से, अब उनके उनको किला बंद कर दिया, किले के अंदर जो है उनको महसूर कर दिया, अब उसके ऊपर बस ये कि हमला करना है, लेकिन काफिर कहते नहीं, अल्लाह की आपको हवाला देते हैं, अल्लाह को हम अल्लाह की से वादा करते हैं कि अगर हम ये कर लेंगे तो ये हो जाएगा, तो हम फिर उसके बाद ये काम नहीं करेंगे। अगर वो अल्लाह का हवाला दे दे या ये कि जमानत दे दे, पुख्ता वादा कर ले, तो अब मुसलमानों की जिम्मेदारी है कि मुसलमान अब उनके ऊपर हमला नहीं करेंगे, रुक जाएंगे, क्योंकि उन्होंने अल्लाह का हवाला दे दिया। जमानत और पुख्तगी, अहदो पैमान को पूरा करने के लिए उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल का जब हवाला दे दिया, अब मुसलमान उनके ऊपर हमला नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि अब अहदो पैमान को पूरा किया जाएगा, अगर उसके बावजूद अगर कोई मुसलमान उनके ऊपर हमला करता है तो ऐसी सूरत में वो अल्लाह के फरमान को तोड़ रहा है और अल्लाह के साथ बेइज्जती कर रहा है, अल्लाह का एहसान नहीं कर रहा, अल्लाह के साथ जो मामला करना चाहिए, अहद को पूरा करना चाहिए, वो वादे को पूरा नहीं कर रहा है और अल्लाह की बेइज्जती कर रहा है। तो ये मेरे भाइयों, हदीस के अल्फाज से हमें मालूम होता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमीर काफिला को और अमीर कारवां को ये नसीहत करते थे कि जब तुम्हें कोई काफिर मुशरिक और यहूद और नसारा में से कोई भी दुश्मन जिसको तुम अपने
अपने कब्जे में ले लो और पकड़ लो और समझ लो कि अब इसके ऊपर हमला करने वाले हैं, या उन बस्ती वालों को पूरे के पूरे लोगों को, और उसके बाद वो सारे के सारे अल्लाह का जिम्मा दे दे, अल्लाह का हवाला दे दे और अल्लाह के बारे में बता दे, तो फिर उस वादे को पूरा करना है, अब हमला नहीं करना है। अगर वो लोग डायरेक्ट जंग के लिए आ जाते हैं तो फिर हमला करो और उनके साथ लड़ाई करो। जीत किसी की भी हो सकती है, हार किसी की भी हो सकती है। तो ये हदीस हमें ये बताती है कि जब भी हम अहदो पैमान अल्लाह के नाम से करेंगे, जमानत अल्लाह के नाम की होंगी, तो उसको पूरा किया जाएगा, उस अहद को, उस वादे को पूरा किया जाएगा। और किताब तौहीद में इस बात को जिक्र करने का मकसद ये है कि अल्लाह तबारक व ताला की ताजीम करना, इज्जत करना, एहतराम करना, ये तौहीद के तकाजों में से है। जो लोग अल्लाह की इज्जत नहीं करते, अल्लाह की ताजीम नहीं करते हैं, वो लोग अल्लाह की तौहीद जो है, जो अल्लाह ने जिक्र की है, उसमें उनके यहाँ कमी और कोताही पाई जाती है। इसलिए इस बात को यहाँ पर जिक्र किया गया है और यही दोनों, एक आयत और एक हदीस, दोनों दलील के तौर पर यहाँ पर पेश की गई थी, जो मैंने आपके सामने वाज़ह कर दी। लिहाजा एक मुसलमान होने की हैसियत से हम सब की जिम्मेदारी है कि हम वो सारे काम करें जो अल्लाह रसूल ने हम सबको बताए हैं, और जब भी किसी के मामले के साथ हमारा अहद व पैमान हो, वादा हो, तो उसको पूरा किया जाए। ये मत समझे कि मेरी ही बेइज्जती है इसमें से, नहीं, हम और आप मुसलमान हैं तो हमारी तो बेइज्जती है ही है अगर हम वादा पूरा नहीं करते हैं, साथ ही साथ हमारे अल्लाह की भी बेइज्जती। इसलिए कम से कम इस बात को समझ करके उस काम को हमेशा पूरा करना चाहिए जिसमें हमने अहद व पैमान कर लिया हो, जिसमें हमने हाथ डाल दिया हो, फिर उस काम को पीछे नहीं छोड़ना है, उसमें से हाथ नहीं खींचना है, उस काम को, कार्य खैर को पूरा करना है, क्योंकि हमने उसका अहद और जिम्मा ले लिया है। तो ये चंद बातें आज के दर्स की थी जो मैंने आपके सामने रखी। अल्लाह ताला हम सबको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमाए और अकीदे तौहीद को दुरुस्त करने, सही करने की हम सबको अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए, और जो अकीदे तौहीद के खिलाफ जितनी बातें हैं उन सब से अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए, जब तक इस दुनिया में जिंदा रखे, ईमान पर जिंदा रखे, और जब खात्मा हो ईमान पर हो। आमीन व आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।